मैगलेव ट्रेन जापान की ही नहीं बल्कि दुनिया की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है। अगर आप इस ट्रेन के नीचे देखेंगे तो आपको टायर देखने को मिलेंगे, लेकिन इसकी खास बात यह है कि जैसे ही यह ट्रेन अपनी लेविटेशन स्पीड पकड़ लेती है तो इसके टायर एक प्लेन की तरह अंदर चले जाते हैं। दरअसल दोस्तों ये ट्रेन हाई मैग्नेटिक पावर की मदद से चलती है, मतलब ट्रैक्स की जगह ट्रेन अपने अंदर लगे इलेक्ट्रोमैग्नेट को एक्टिवेट करके ट्रैक्स के ऊपर उड़ सकती है, जिसे लेविटेशन कहते हैं। और इसकी हाई स्पीड अब तक 603 किलोमीटर पर आवर दर्ज की गई है, जो कि लगभग प्राइवेट जेट की स्पीड से कंपेरेबल है। वैसे दोस्तों क्या आपको पता है कि हमारे भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन कौन सी है?